বলিউডের বাদশা বলা হয় শাহরুখ খানকে। অথচ 90 দশকে বাংলাদেশের সালমান শাহের মতো জনপ্রিয় ছিলেন না শাহরুখ খান। সালমান শাহের জনপ্রিয়তা যখন আকাশ ছোঁয়া বলিউডে, তখন নিজেকে প্রতিষ্ঠিত করার জন্য লড়াই করছেন শাহরুখ। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी मेजबान सना और मैं हूं अम्मी जान। जी फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आप सबकी तबीयत कैसी है? आपके वहां का मौसम कैसा है? ये सब आप हमें जरूर बताइएगा। तो अम्मी जान, सही बात है ना, पता हाँ, चलना चाहिए आजकल कैसा मौसम। इधर तो बहुत हाँ। सख्त गर्मी है, बहुत ज्यादा। दिन में तो सख्त गर्मी होती है, रात को चलो हवा चल पड़ती है, मौसम अच्छा हो जाता है, ठंडा हो जाता है। सही बात है, लेकिन सुबह के टाइम दिन में बाहर जो चला जाए ना, वापस आए तो ऐसा लगता है जैसे पता नहीं क्यामत है बाहर। सही बात है, सख्त गर्मी है। सही बात है फ्रेंड, अल्लाह ताला अपनी जमान में रखे, बस अल्लाह पाक अपनी हिफाजत में रखे। सही बात है। फिर कह रहे हैं कि गर्मी की वजह से कोरोना खत्म हो जाता है, इंशाल्लाह ताला जल्दी खत्म है, तो कहते हैं खत्म हो गए जल्दी से। जी फ्रेंड, थैंक यू सो मच, आप हमें इतना सपोर्ट करते हैं और इतना पसंद करते हैं और हमारी बातों को भी पसंद करते हैं, उसके लिए भी आप सबका बहुत ज्यादा शुक्रिया। तो फ्रेंड, आज का अगर कोई बात अच्छी ना लगे तो हमें बता दिया करें, वो भी बता देते हैं, बड़े बेतकल्लुफ फ्रेंड है हमारे। सही है। तो आज का जो वीडियो है वो भी एक सजेस्टिव वीडियो है, जिसका टाइटल है सलमान खान एंड शाहरुख खान कॉपी बांग्लादेशी हीरो। इसमें क्या है तो देखते हैं इसमें क्या है, बस बातें करेंगे बाद में। अगर पहली बार आए हमारे चैनल पे तो इसे सब्सक्राइब करें। जी हाँ, और इसके साथ साथ हमने दूसरे चैनल को भी डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया हुआ, प्लीज वहां जाएं और उसे भी सब्सक्राइब करें। अगर आप हमें कोई वीडियो सजेस्ट करना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पे सेंड कर सकते हैं, इन दोनों को हमने डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया हुआ है। और फ्रेंड, थैंक यू सो मच जिन्होंने हाजी जान को टिकटॉक पर फॉलो किया, और जिन्होंने नहीं किया उनसे दरख्वास्त है प्लीज जाएं और उन्हें फॉलो करें। तो बढ़ते हैं वीडियो में जाने। আপনার প্রিয় তারকাদের সকল খবর পেতে সাবস্ক্রাইব করুন আমাদের চ্যানেলে, আর বেল আইকনে ক্লিক করতে ভুলবেন না। সালমান শাহের স্টাইল ফলো করেন। ভারতীয় উপমহাদেশে স্টাইলিস্ট হিরো হিসেবে সালমান শাহের জনপ্রিয়তা সবচেয়ে বেশি। এখনো বলিউড, হলিউডে, টলিউডে ফলো করা হয় সালমান শাহের স্টাইল। বলিউডের বাদশা বলা হয় শাহরুখ খানকে। অথচ 90 দশকে বাংলাদেশের সালমান শাহের মতো জনপ্রিয় ছিলেন না শাহরুখ খান। সালমান শাহের জনপ্রিয়তা যখন আকাশ ছোঁয়া বলিউডে, তখন নিজেকে প্রতিষ্ঠিত করার জন্য লড়াই করছেন শাহরুখ। বলিউডের আশিকিতে চলচ্চিত্রের নির্মাতা শুটিং সেটে নায়ক আদিত্য রায় কাপুরকে চরিত্র বুঝিয়ে দিতে গিয়ে বলেছিলেন, তোমাকে আমি বাংলাদেশের প্রয়াত নায়ক সালমান শাহ লুকে চাই, সালমানের স্টাইল গুলো ফলো করো। পরবর্তীতে সালমান শাহ অভিনীত কিছু সিনেমার ভিডিও ফুটেজ দেখানো হয় আদিত্যকে। এই খবর ভারতীয় গণমাধ্যমে প্রকাশিত হয়। সালমান শাহের স্টাইল এই সময়ের অনেক চলচ্চিত্র অভিনেতার মাঝেই দেখা যায়। 90 দশকে সালমান শাহ মাথায় যেভাবে টুপি পরতেন, সেই স্টাইলে আজকের অনেক সিনেমার নায়ককে দেখা যায় টুপি পরতে। সালমান শাহের মতো লুকে সাজতে দেখা গেছে বলিউডের সালমান খানকেও। 1995 সালে সালমান শাহ যেভাবে গলায় রুমাল পেঁচিয়েছিলেন, 2012 সালে এসে এক থার টাইগার ছবিতে সালমান খান সেটা অনুসরণ করেছেন, 2013 সালে ধুম 3 ছবিতে আমির খান যে হ্যাট পরেছেন, 90 দশকেই সেই স্টাইলে হাজির হয়েছিলেন সালমান শাহ। কিংবা লম্বা চুল, ছোট সিগারেট নিয়ে তেরে নাম ছবিতে যখন সালমান খান খুব জনপ্রিয় হন, সেই একই স্টাইল সালমান শাহ দেখিয়েছেন 90 দশকে। সালমান শাহের সঙ্গে বলিউডের সুপারস্টার শাহরুখ খানের একবার দেখা হয়েছিল মুম্বাইয়ে। সালমান তখন স্ত্রীকে নিয়ে পারিবারিক সফরে মুম্বাই গিয়েছিলেন। তখন শাহরুখই সালমানের সঙ্গে দেখা করতে চেয়েছিলেন। শাহরুখ খানের বলিউডে অভিষেক হয় দিওয়ানা চলচ্চিত্রের মাধ্যমে 1992 সালে। কিয়ামত থেকে কিয়ামত চলচ্চিত্রের মাধ্যমে অভিষেক হয় সালমান শাহ। প্রথম ছবিতে আকাশ ছোঁয়া সাফল্য পান সালমান, কিন্তু শাহরুখকে জনপ্রিয় হতে অপেক্ষা করতে হয় আরো কয়েক বছর। সালমানের ভক্তরা কেউ কেউ মনে করেন, বেঁচে থাকলে আজ হয়তো শাহরুখের চেয়েও বেশি জনপ্রিয় হতেন সালমান শাহ।
ঢাকা চলচ্চিত্রের এই সময়ের সুপারস্টার শাকিব খানকেও দেখা গেছে সালমান শাহের স্টাইল ফলো করতে। 90 দশকে স্টাইলে বলিউড টলিউডের চাইতেও এগিয়ে ছিল টলিউড, কারণ তখন টলিউডে সালমান শাহর মতো একজন স্টাইলিস্ট হিরো ছিল। ঢাকা চলচ্চিত্রের ইতিহাসে সবচেয়ে জনপ্রিয় নায়ক সালমান শাহ কোটি ভক্তকে কাঁদিয়ে 1996 সালের 6 সেপ্টেম্বর মায়ের সাগর পাড়ি দিয়ে চিরদিনের জন্য চলে যান। 1993 সালে কেয়ামত থেকে কেয়ামত সিনেমার মাধ্যমে ঢাকা চলচ্চিত্রে অভিষেক হয়। এরপর মাত্র 4 বছরে 27টি সিনেমায় অভিনয় করেন, যার সব ব্যবসা সফল হয়। 1971 সালের 19 সেপ্টেম্বর জন্মগ্রহণ করেন সালমান। जी फ्रेंड्स, वेलकम बैक। तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छी वीडियो थी। अच्छा, मैं ना हमारे फ्रेंड्स अम्मी जान कमेंट करते थे कि ना सलमान शाह जो है उन पर रिएक्ट करें उन पर। अच्छा, मुझे नहीं पता था, माशाल्लाह काफी अच्छे हैं, गुड लुकिंग है और इतने स्टाइलिश हैं कि सब एक्टर जो है वो इनके स्टाइल को कॉपी करते हैं। सही, अच्छी बात। हाँ जी, तो ना ये सलमान जैसे लगते हैं ना, सलमान खान जैसे। अम्मी जी, इनका नाम सलमान शाह है। अच्छा, ठीक है। तो लेकिन जो बॉलीवुड के जो अदाकार है ना, तो वो जो है ना वो इनके स्टाइल कॉपी करते हैं। जैसे शाहरुख खान हो गया, बहुत सी फिल्मों में शाहरुख खान ने और दूसरे और वो करते हैं इनकी। जी हाँ, तरह की भाई देख के इनको जैसे स्टाइल, जैसे हीरो के स्टाइल नहीं होते, इनको अच्छे लगते हैं वो स्टाइल और नकल उतारते हैं, वो इनकी नकल जी इस तरह से। तो काफी मुझे नहीं पता था, सही बात है, माशाल्लाह काफी अच्छे भी हैं, है ना, माशाल्लाह खूबसूरत भी हैं। हाँ जी, और जवान भी हैं, जाहिर है। फिर अब तो पता नहीं है कि नहीं। चलो वो बता देंगे हमारे जी फ्रेंड्स। आप और जो सर शाकिब है जी, इनके अक्सर हम गाने वगैरह सुनते हैं। अम्मा जान में जो गोली चलाते हैं, है ना, वो सर शाकिब जो है ना वो भी इनको कॉपी करते हैं। अच्छा जी, वाओ क्या बात, बड़ी कमाल की बात है ये। तो फ्रेंड्स, क्या था आपने मजीद हमें और बताना है, और अगर सलमान शाह की कोई मूवी का टीजर वगैरह या कुछ ऐसा तो आपने हमें वो भी बताना है। इनका कोई गाना चाना कुछ हो तो आपने जरूर बताना है, हमें काफी अच्छा लगेगा इन पर रिएक्ट करके, है ना। हाँ जी, बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं, तो जाहिर है फिर उसी हिसाब से इंसान अगर देखा जाए तो मजीद खूबसूरत। जैसे अब आप लोगों ने हमें बताया है, कहा जी, है, हमें पता ही नहीं था, पता ही नहीं था, अब हमें बहुत ही अच्छा लगने लग गया है। सही बात है फ्रेंड्स, आपको कैसा लगा आपने हमें जरूर बताना, कौन कौन इनका फैन है वो भी जरूर बताइएगा, और इनकी सबसे फेवरेट मूवी आपको कौन सी लगी आपने हमें ये भी बताना है, और आपको रिएक्शन कैसा लगा हमारा आपने ये भी बताना है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपनी जुबान में रखे इस दुआ के साथ। अल्लाह हाफिज़।